हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विथ मनीषा। आज मैं लहसुन और हल्दी वाला बाजरी का रोटला बनाना बताऊंगी। ये कॉमन कोल्ड, कफ और खांसी के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव करता है। अगर आप इस तरह बाजरी का रोटला बनाएंगे तो आपको मेरा ये रेसिपी वीडियो पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना, जिससे मेरे नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। ये बाजरी का आटा यानी कि मिलेट फ्लोर, लहसुन, हल्दी और अजवाइन के बेनिफिट्स है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हेल्थ के लिए बहुत ही गुणकारी है। मैंने यहाँ पे 1 कप बाजरी का आटा लिया है। नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, अजवाइन, उसको हाथ में हथेली में मसल के डालना है। लहसुन, मैंने यहाँ पे 1 छोटी चम्मच घी डाला है। आप तेल भी डाल सकते हो। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है और आटा गूंद लेना है। आटा सॉफ्ट बनाना है। इस तरह आटे को मसल के उसको सॉफ्ट करना है। अब इस तरह बाजरी का रोटला बनाना है। बाजरी में रिच फाइबर, प्रोटीन्स, फास्फोरस, मैग्नीशियम एंड आयरन होता है। अगर बीच में थोड़ा सा फट जाए तो पानी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको इस तरह बनाना न आए तो चकले पे भी बना सकते हो। दोस्तों, आपने अभी तक मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना मत भूलना, जिससे मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। दोस्तों, अब ये हमारा लहसुन और हल्दी वाला बाजरी का रोटला तैयार हो गया है। अब उस पर घी लगाना है। बाजरी का रोटला गरम गरम खाना बहुत ही अच्छा होता है। अगर ठंडा हो जाए तो आप फिर से उसको गरम कर सकते हो। बाजरी का रोटला मसालेदार चाय और लहसुन की चटनी के साथ खाना बहुत ही टेस्टी होता है।
स्पेशल कोल्ड कफ और खांसी के लिए लहसुन और हल्दी वाला बाजरे का रोटला रेसिपी वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। मेरे वीडियोस को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करना मत भूलना और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना, जिससे मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आप मेरे वीडियोस को मेरे दूसरे सोशल मीडिया में भी देख सकते हो।